तो हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल यो अमरोही में। मैं फिरोज अमरोही आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं, ये देखिए हम पिजन स्टैंड बना रहे हैं। जो कबूतरों के बैठने का जो अड्डा होता है उसको हम बना के स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाएंगे किस तरह से इसको बनाते हैं और कैसे इसको लगाना चाहिए। तो वीडियो को पूरी देखते रहिए और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को हमारे सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि न्यू वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आइए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा स्टेप बाय स्टेप हमने वीडियो में दिखाया आपको, हमें 2 बांस लेने हैं और दोनों बांसों को एक जगह जो है इसमें अटैच कर देना है, जैसे कि आपने देखा वीडियो में हमने दिखा चुके हैं। और इसको जो है अपनी छत पे बड़े ही आसानी से लगा सकते हैं। और लगाने के बाद जो है अपने कबूतर जो होते हैं, जो नए कबूतर होते हैं, उनको उड़ाते हैं तो वो इस अड्डे पे जो है सेट हो जाते हैं, बहुत जल्दी घर पकड़ लेते हैं, हिल जाते हैं घर पे। तो ऐसे ही जो है बाहर का कबूतर भी कोई आता है तो वो भी इस पर आके बैठता है आसानी से, और उसको भी जो है आप फंदे से या फिर नीचे कबूतर में बुला के पकड़ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, और हमारा चैनल है यो अमरोही, इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करते रहिए और ऐसी प्यार बनाए रखिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, थैंक यू, ऑल द बेस्ट।